हेलो दोस्तों, स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में आप देख रहे हैं हमारा चैनल हुरिकेन गेमिंग। और आज की वीडियो हम जा रहे हैं खेलने क्लैश स्क्वाड 4 वर्सेस 4 ओपी हेडशॉट के साथ। इससे के साथ हमारा मैच चालू हो चुका है। हम G18 लेते हैं और बस बाय कर लेते हैं। उसके बाद ये देख सकते हो, हम 4 वो 4 स्क्वाड से स्क्वाड चल रहा है। अरे ये तो भाग रहा है, रुकी मैं मारता हूँ। कोई आ नहीं रहा है, नहीं नहीं, ये हेडशॉट। अरे ये तो भाग रहा है, रुक जा रुक जा। ये को मार भी रहा है पीछे से। अरे अरे अरे, पीछे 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 पीछे। इसे नॉक कर दिया गधेड़े ने। बाहर निकल के ऐसे हेडशॉट। निकल निकल निकल, ये मार रही है। अभी से मजा आएगा। कुछ ज़्यादा डैमेज दे दिया इसने तो। ये ले यार, जल्दी मार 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 मार, जल्दी मार, जल्दी मार गधों को। ये हेडशॉट। मेडिकेट मार, जल्दी मार जल्दी। भाग भाग भाग। आखिरी बंदा दोस्तों, ये रहा। मार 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 मार, पटक के मार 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 मार, ऐसे मार मार। ये यार कोई बात नहीं दोस्तों, शैडो भाई ने किल कर दिया। और भैया यार, हमने मैच जिता दिया। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। इस बार हम एक्समेट बाय कर लेते हैं। हाँ, ये एक्समेट हमने बाय कर लिया है। लॉन्ग रेंज शॉर्ट रेंज दोनों चलाएंगे। इसे कहते हैं डबल प्रॉफिट डबल। इस बार भी हम ही मैच जिताने वाला है। चलिए निकलते हैं जल्दी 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 भाई जल्दी। ये हमने गन निकाला। यहाँ भाई 3 4 बंदे हैं। भाग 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 भाग, अरे भाग। अरे भाई रिवाइव करो भाई। कारवास भाई रिवाइव कर दो भाई। निकल निकल जल्दी, मेडिकेट जल्दी, मेडिकेट मार भाई जल्दी। एकदम लॉस हो रहा है यहाँ पे। एक और मेडिकेट मारो। बंदे हमारे पास आ गए हैं, हमें मारना होगा। ये कारवास मार रहा भाई। बाकी हमारी बारी मारने की। और भाई इसने तो नॉक कर दिया। किल चोर है सब। इससे तो नहीं मारूंगा। ये भी नॉक किया दोस्तों। क्या चल रहा है, हर जगह किल चोर भर गए। चलिए, देवांश ने मैच जिता दिया भाई। और इस बार हम वेस्ट खरीद लेते हैं और एक हेलमेट खरीद लिया, ग्लूवॉल और मशरूम ले लेते हैं। हाँ, और अब देख सकते हो दोस्तों, फमास का स्किन आ गया है हमारे पास। वैसे तो अभी हम नए प्लेयर हैं, हमें आता नहीं है, लेकिन जल्द ही हम भी एक अच्छे खासे यूट्यूबर बन जाएंगे। और हमारे वीडियो को हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। इस वीडियो को लाइक कर देना। जैसे कि भी आप देखने ओपी हेडशॉट हम मार लेते हैं। अरे ये भाग रहा है। बंदे नहीं दिख रहे हैं। वो एक भागा। खिड़की में था क्या कोई? ऐसे नीचे कोई है। इधर होंगे जरूर सब। इधर भी नहीं है तो दोस्तों कहाँ गए? इस साइड बाहर चलते हैं। यहाँ पे बंदे का वेट करते हैं। कहीं दिख नहीं रहे हैं। ओ भाई 3 बंदे। ओ इसे नॉक कर दे किसने? ये हमने नॉक किया। हाँ, इसे मार मार। आखिरी बंदा कहाँ है? नहीं, 2 बंदे जिंदा हो गए। चलते हैं कहीं ढूंढ के आते हैं इसको। अरे भाई ये कौन मार रहा है? ओहो, यहाँ हमारे घर में छुपा हुआ है एक बंदा। ये ले। ओ छुप गया, बाहर निकल। चुपचाप से बाहर निकल दे बेटा। बाहर निकल बाहर आ जा बाहर। ये भाई इसको मार देगा, मैं ही मारूंगा ऐसे तो। ये ले बेटा, ये ले। इसे कहते हैं प्रो। निकलो यहाँ से, निकलो जल्दी।
मेडिकेट मारो। ओ भाई किसी नॉक कर दिया। कहा कोई नॉक किया भाई, मुझे तो नहीं दिख रहा भाई। नॉक किसने किया? अच्छा वो भाई देख रहे हो खिड़की से। जोन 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 निकाल निकाल निकाल, जल्दी से निकाल, जल्दी। मेडिकेट मेडिकेट मारो भाई मेडिकेट। ये इमोट देखो इमोट। चलो चलो निकलते हैं निकलते हैं। कहाँ गया? बाहर निकालो बाहर निकल चुपचाप से। भागे भागे, जोन जोन आ गया जोन। और यहाँ से सारे बंदा निकल गए। इधर भी जोन आ गया है फ्रेंड्स। मार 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 मार। अरे नॉक कर दिया वहाँ हमें दोस्तों। मार दे भाई, देते हैं भाई दोस्तों। लाइक कर देना वीडियो को जरूर अगर अच्छा लगे तो। और ये मैच भी हम जिता दिया इसी के साथ। और इस पर हम ले लेते हैं M187 बाई कर लेते हैं। उसके बाद एक ब्लू बॉल बाई कर लेते हैं। बस बस मशरूम बाई कर ली, काफ़ी है। इस बार भी हम ये मैच जिताएंगे, भुइया हो जाएगा दोस्तों। तो उस पर एक लाइक ज़रूर दे देना। और अपने फ्री फायर खेलने वाले दोस्तों को शेयर कर सकते हैं आप चाहो तो। इस बार यहाँ से बंदा निकलेगा एक न एक। दूसरे साइड पे चलते हैं। यहाँ कोई दिख नहीं रहा है। कोई आया क्या? नहीं है। आया आया, मार मार मार। ये धाड़ धाड़ नॉक। एक बंदा और है क्या? है इधर है। ये तो दोस्तों बॉट बन चुका है, इसे मारना कोई बात नहीं है। इसे मारो इसे मारो। हाँ बस निकलते हैं चलिए। आखिरी बंदा दोस्तों कहाँ है? ओ भाई ओ भाई, ओ गया हेडशॉट दोस्तों। हेडशॉट मारा और भैया आ गया। इसी पे एक लाइक दे देना। बाय बाय।